सिर्फ 2 चीज़ों से मैंने तैयार की है एकदम परफेक्ट बाज़ार जैसी आइसक्रीम। तो एक पैन ले लें, उसमें शामिल करें हाफ़ लीटर मिल्क, उसको उबाल लें। जैसे ही ये उबल जाए तो उसमें 7 से 8 रस, बादाम, शुगर और इलायची पाउडर शामिल करके इसको पका लें। जैसे ही ये थिक हो जाए तो चूल्हा बंद करके इसको ठंडा कर लें। एक जग लें, उसमें इसको शामिल करके अच्छे से ग्राइंड कर लें। फिर इसको एक बर्तन में निकाल के 7 से 8 घंटे ठंडा कर लें। लीजिए, ये मज़ेदार सी क्रीमी आइसक्रीम तैयार हो चुकी है। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफ़िज़।